हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ ट्रोक्सिल डीएक्स सिरप के बारे में, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनाइलएप्रिन हाइड्रोक्लोराइड और फिनेरामाइन मैलेट सिरप पाया जाता है। अब हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं दोस्तों। तो सर्दी, खांसी, जुकाम, एलर्जिक, बंद नाक, आँख से पानी आना, नाक से पानी जाना, सिनस कंजेशन, गले में खराश को ठीक करने के लिए इस सिरप को प्रेस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको इसका पूरा डिटेल चाहिए, लॉन्ग वीडियो चाहिए, तो हमारे यूट्यूब चैनल यस फार्मा ज्ञान को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।